गाइस, वेलकम बैक। आज हम बात करने वाले हैं कुछ बहुत इंटरेस्टिंग फन फैक्ट्स के बारे में। क्या आपने कभी सोचा है कि कौन सा ऐसा कॉन्टिनेंट है जिसपे कोई सांप या कोई रेप्टाइल नहीं है? एक ऐसा भी जीव है जिसका दिल उसके सर में होता है। हमारी बॉडी में कौन सा ऐसा ऑर्गन है जो टाइम के साथ पूरी लाइफ टाइम एक ही साइज का रहता है, ना बड़ा होता है ना कभी छोटा होता है, एक ही साइज का? कौन सा ऐसा ऑर्गन है? तो चलिए जानते हैं आज इन्हीं कुछ अमेजिंग फैक्ट्स को। फैक्ट नंबर 15, चांद धरती से हर साल थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस दूर होता जा रहा है। मतलब हर साल कुछ किलोमीटर चांद धरती से अपना ऑर्बिट दूर कर लेता है। 85 मिलियन ईयर्स अगो, मतलब 85 मिलियन साल पहले चांद धरती के सिर्फ 35 फीट दूरी पर था। इतना पास था धरती के चांद, और आज के टाइम में वो बहुत ज्यादा दूर हो चुका है क्योंकि अर्थ अपना ऑर्बिट उस चांद से काफी दूर लेने लगी है। फैक्ट नंबर 14, इस दुनिया में हर जगह पर एक ना एक बारी बारिश जरूर हुई है, चाहे वो डेजर्ट हो चाहे वो कोई भी जगह हो। पर एटाकामा डेजर्ट एक ऐसी जगह है जिसके टाउन में आज तक कभी भी एक भी बार बारिश नहीं हुई। वहां बारिश अब होना एक मिरेकल कहलाया जाएगा। फैक्ट नंबर 13, हम आज तक यही सोचते आ रहे हैं कि सिगरेट लाइटर से पहले इन्वेंट हुई थी मैचस्टिक। मतलब सबसे पहले जो इन्वेंशन हुआ था वो माचिस का हुआ था। हम ऐसा आज तक सोचते आ रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। लाइटर का इन्वेंशन मैचस्टिक से भी पहले हुआ था। मैचस्टिक बाद में आई एंड लाइटर उससे पहले आ चुका था। फैक्ट नंबर 12, हम हर जगह पर बिजली गिरने की खबरें सुनते हैं। काफी जगह पर बहुत फ्रीक्वेंटली लाइटनिंग स्ट्राइक्स यानी बिजली गिरती है, बट क्या आप ये गेस कर सकते हैं कि हर सेकंड में पर सेकंड कितनी बार ये लाइटनिंग स्ट्राइक्स होते हैं? एक सेकंड के एवरेज पे 100 टाइम्स एक लाइटनिंग स्ट्राइक होती है, चाहे वो अलग अलग डिफरेंट प्लेसेस पे क्यों ना हो। बट हमारी अर्थ पे 100 टाइम्स एक सेकंड में लाइटनिंग स्ट्राइक होती ही है। फैक्ट नंबर 11, हम खाना खाते हैं, हमें पता है हमारी बॉडी में एक डाइजेशन प्रोसेस है जो काम करता है, पर इस डाइजेशन प्रोसेस को पूरा होने में कितना टाइम लगता है, क्या आपने कभी सोचा है? अब जब आप ब्रेकफास्ट खाते हैं तो उसे डाइजेस्ट होने में भी 12 घंटे लगते हैं। आपकी बॉडी में जो खाना जाता है 12 घंटे तक वो अनडाइजेस्टेड रहता है। मतलब डाइजेशन प्रोसेस को पूरा होने में 12 घंटे का समय लगता है। फैक्ट नंबर 10, हम सब एक ऊंचाई तक जंप कर सकते हैं, कूद सकते हैं, पर क्या आप जानते हैं इस अर्थ में कौन सा एक ऐसा जीव है या कौन सा एक ऐसा एनिमल है या मैमल है जो सबसे ज्यादा ऊंचाई तक जंप कर सकता है? पेंगुइन्स एक ऐसे बर्ड हैं जो कि 6 फीट तक जंप कर सकते हैं, कूद सकते हैं। ये उनका हाईएस्ट है, ये सबका हाईएस्ट है। हम भी कुछ ही ऊंचाई तक कूद सकते हैं, मतलब जमीन से ऊपर कूदना है, बट पेंगुइन्स जो हैं वो 6 फीट तक की जंप कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 9, हर एक इंसान को या हर एक जीव को कुछ ना कुछ स्पेशलिटी दी गई है, कुछ एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक उसकी होती ही है। जैसे हम ह्यूमन बीइंग्स के पास लेग्स हैं, हम वॉक कर सकते हैं, बट क्या आप जानते हैं कि कुछ एक ऐसा जानवर है, जीव है, जो लेग्स होने के बावजूद भी चल नहीं पाता? वो कौन सा है? बैट यानी चमगादड़ एक ऐसी चीज है, जीव है, जिसके पास लेग्स हैं, पैर हैं, बट वो चल नहीं पाते। वो सिर्फ उड़ पाते हैं, फ्लाई कर पाते हैं। इसका रीजन ये है कि उनकी जो बोन्स हैं पैरों में वो इतनी पतली हैं कि वो खड़े भी नहीं हो पाते, इसलिए वो अपने विंग्स के थ्रू उल्टा लटकते हैं पेड़ों पर या किसी भी जगह पर, क्योंकि वो अपने पैरों से चल नहीं सकते, बहुत ज्यादा पतली बोन्स होने के कारण। फैक्ट नंबर 8, हमने ये सुना है कि सांप कई जहरीले भी होते हैं और कई नॉन पॉइजनस यानी जो जहरीले नहीं होते वो उस कैटेगरी के भी स्नेक्स होते हैं। बट क्या आप ये जानते हैं कि एक जगह ऐसी है जहां सिर्फ डेडली पॉइजनस मतलब बहुत ज्यादा जहरीले सांप ही पाए जाते हैं? आइलैंड ऑफ तस्मानिया, मतलब वहां तस्मानिया के आइलैंड पर सिर्फ 3 टाइप के स्नेक्स मिलते हैं। 3 टाइप के स्नेक्स जो है वो तीनों ही डेडली पॉइजनस, मतलब अगर आपको कोई सांप ने वहां काटा है तो आपका बचना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वहां बिना जहर का सांप कोई है ही नहीं। जो भी सांप वहां मिलेगा वो बहुत ज्यादा पॉइजनस है, उसके काटते ही आप मर सकते हैं। फैक्ट नंबर 7, क्या आपने कभी ये सोचा है कि एक एवरेज पर्सन कितनी देर में लेटते ही सो सकता है? एक इंसान को लेटने के बाद सिर्फ और सिर्फ एवरेजली 7 मिनट लगते हैं आंखें बंद करके सो जाने में। एक 7 मिनट के अंदर अंदर वो इंसान पक्की नींद में सो सकता है। फैक्ट
नंबर 6, हमने ये तो सुना है कि एक्सीडेंट होने पर किसी का फ्रैक्चर हो गया, या किसी गिरने पर उसकी रिब्स में फ्रैक्चर हो गया, या कोई हेड में कोई नर्व है जो रप्चर हो गई या ब्रोक हो गई, या उसमें कुछ डैमेज हो गया। बट क्या आप ये जानते हैं कि एक छींक मारने पर भी आपकी रिब्स मीन्स जो आपकी स्टमक के साइड में जो हड्डी होती है वो फ्रैक्चर हो सकती है। अगर आप ज्यादा जोर से छींक मारते हो तो आपकी रिब्स का बोन जो है वो फ्रैक्चर हो सकती है, टूट सकती है। और अगर आप अपनी छींक को रोकते हो तो रोकने पर जो आपकी ब्लड वेसल है जो नेक या फिर हेड की, वो रप्चर हो सकती है। रप्चर मीन्स किसी भी तरीके से डैमेज हो सकती है। इसलिए ना छींक को बहुत जोर से मारना है, ना ही उसे रोकना है, क्योंकि इन सारी चीजों की वजह से आप मर भी सकते हो। फैक्ट नंबर 5, अगर हम ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करें तो ये चीजें स्टडी करने के बाद हमने ये एनालाइज किया है कि ह्यूमंस जो हैं ऑड और इवन में बहुत ज्यादा मानते हैं। मतलब अगर हम ऑड नंबर से कोई चीज शुरू करते हैं तो वो हमारे ह्यूमन माइंड को मेंटली पसंद नहीं आती है, वो हमें डिस्टर्ब करती रहती है बार बार। लाइक अगर टीवी की वॉल्यूम 11 है तो हम उसे 12 करने की सोचते हैं। अगर वो गलती से 13 हो गई तो या 14 या 15 चलेगा। बट अगर 16 है तो 16 इज ओके, वो इवन है। अगर वो 17 हो गई तो हम उसे 18 करने की कोशिश करते हैं। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैंने ये फैक्ट नंबर 17 से शुरू किए होते तो ये वीडियो आपको ज़्यादा पसंद नहीं आती, क्योंकि वो 17 से स्टार्टेड है। अगर ये 15 से शुरू है तो ये आपको ओके लगेंगी, क्योंकि ये ऑड और इवन का ही सारा खेल है। ये हमारे माइंड को किसी लेवल पे डिस्टर्ब करती रहती हैं ये चीज़ें, कि हमें इवन नंबर्स ही बहुत पसंद हैं और ऑड नंबर्स हमें नहीं पसंद आते। ये हमारे माइंडसेट में ही है। इंटरेस्टिंग राइट, कि एक नंबर से भी हम किसी चीज को पसंद और नापसंद कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, इस वर्ल्ड का लार्जेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म कौन सा है? इस वर्ल्ड के लार्जेस्ट यानी सबसे बड़े लिविंग ऑर्गेनिज्म का नाम है एस्पेन ग्रोव। ये कम से कम ये तो 80,000 साल जीता है एंड 100 एकर्स तक की जगह ले सकता है। 100 एकर्स आप एस्टिमेट कर सकते हैं कि 100 एकर्स तक की जगह ये एस्पेन ग्रोव ले सकता है। वाओ। फैक्ट नंबर 3, हमने इस वीडियो की स्टार्टिंग में बात की थी एक ऐसे ऑर्गन की जो पूरे लाइफ टाइम एक ही साइज का रहता है। मतलब बाकी सारे ऑर्गन्स हमारे ग्रो करते रहते हैं, बट एक ऑर्गन, एक बॉडी पार्ट ऐसा है जो सेम साइज का रहता है। हमारी आंखें एक ऐसा ऑर्गन है जो बर्थ से लेकर लाइफ टाइम एक ही साइज की रहती है, ना बड़ी होती है ना कोई इसमें चेंजेस आते हैं। नाक और कान जो है हमारी बॉडी के अकॉर्डिंग ग्रो करते रहते हैं, बट एक सिर्फ आंखें ही हैं हमारी जो सेम साइज की रहती हैं। फैक्ट नंबर 2, ऐसा भी एक जीव है जिसका दिल उसके सर में है। ऐसा कौन सा जीव है? मतलब हम इंसानों का दिल एक पर्टिकुलर जगह पे होता है। मतलब ऑलमोस्ट हर एनिमल या हर लिविंग ऑर्गेनिज्म का हार्ट जो है एक पर्टिकुलर जगह पे है जो ऑलमोस्ट सबकी सेम है। बट ये जीव ऐसा है जिसका दिल उसके सर में है। आपने एक सी फूड में इसका नाम सुना होगा, श्रिम्प। अगर आप सी फूड खाते हैं तो आप रिलेट कर पाएंगे। इस सी फूड का नाम है श्रिम्प। श्रिम्प का जो दिल है उसके सर में है। इंटरेस्टिंग, कितनी यूनिक जगह है उसका हार्ट होने की। वाओ। फैक्ट नंबर 1, ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है जहाँ पे कोई रेप्टाइल नहीं है, कोई स्नेक नहीं है, कोई भी सांप नहीं है? रेप्टाइल्स में आते हैं कई सारे जीव, क्रोकोडाइल, स्नेक्स एंड एटसेट्रा। मतलब काफी सारे रेप्टाइल्स। मतलब एक कॉन्टिनेंट ऐसा है जहाँ पे कोई भी रेप्टाइल नहीं है। हाउ इज इट पॉसिबल? बट है। एंटार्क्टिका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पे कोई रेप्टाइल नहीं है। एक सिंगल सांप या एक सिंगल क्रोकोडाइल जैसी कोई भी रेप्टाइल आपको वहां नजर नहीं आएगी। ना लिजर्ड, ना क्रोकोडाइल, ना ही स्नेक्स, कोई भी नहीं। I hope you like today's fun facts, and if you like the video, please like, subscribe and comment for your feedback. एंड अभी तक अगर आपने बेल आइकन नहीं प्रेस किया तो प्लीज़ ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि आपको आने वाले वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें।